नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल हेल्थी लाइफ्स पे। आज हम आपको बताने जा रहे हैं डाइफेनहाइड्रामिन ओरल सॉल्यूशन के बारे में, जिसका प्रयोग सामान्य सर्दी के लक्षणों को राहत देने के लिए किया जाता है। इन लक्षणों में दाने, खुजली, आंखों में पानी आना, खांसी, बहती नाक और छींकना आदि शामिल है। इसका उपयोग उल्टी, चक्कर को रोकने और के इलाज के लिए भी किया जाता है। डाइफेनहाइड्रामिन का उपयोग आपको आराम करने और सो जाने में मदद करता है। यात्रा के दौरान उल्टी से बचने के लिए भी इसका उपयोग होता है। आप यात्रा से 30 मिनट पहले 10 ml सिरप लें, जिससे यात्रा के दौरान आपको सोने में मदद मिलेगी। 6 साल से छोटे बच्चों में इसका प्रभाव ज़्यादा नहीं दिखा, इसलिए बच्चों को देने से पहले डॉक्टर की सलाह जरूर लेनी चाहिए। बच्चों को सुलाने के लिए इसका उपयोग ना करें। इसका असरकारक टाइम है 30 मिनट, मतलब इस सिरप को लेने के 30 मिनट बाद ही इसका असर शुरू हो पाता है। इसे कैसे लें? इसका उपयोग डॉक्टर की सलाह से ही लें। इसका उपयोग 10 ml तक दिन में 2 बार खाना खाने के बाद कर सकते हैं। इसकी खुराक आपकी उम्र पर भी निर्भर करती है। अंदाजे से अगर आपकी उम्र 10 साल तक है तो इसे उम्र के हिसाब से ml लेनी चाहिए, और 10 साल से ज़्यादा उम्र होने पर भी 10 ml ही लेनी चाहिए। इसके दुष्प्रभाव में चक्कर आना, उल्टी, कब्ज, पेट खराब, कम दिखाई देना और गला सूखना शामिल है। ऐसा होने पे तुरंत अपने चिकित्सक की सलाह लेनी चाहिए।